क्या नाम है? क्या नाम है? सलाहुद्दीन। डैडी का? मनीरुद्दीन। किस चीज़ का टेस्ट दे रहे हो? ये टेक्नीशियन। आई थोड़ा जरा गेट का ध्यान रखो ना, खाना बंद करो, ठीक है? सर बोल के गए हैं इसलिए मैं आज नहीं हूँ, पूरे जो भी कुछ जरूर जाना हो। ये एसी फ्रिज का कौन सा एसी? जब एसी भी स्प्लिट विंडो या प्लांट का लैंड में कौन सा? प्लांट एसी तो सेंट्रल एसी और कोल्ड रूम का भी करते हैं। कोल्ड रूम का और प्लांट का तो मैं इंडिया में नहीं किया था, पर कतर में 2 साल जो जी 10वीं तक। जी सर ITI की। कब से काम कर रहे हो? करीब 10-12 साल से। कहाँ रहे? दोहा में 2 साल रहे और चंडीगढ़ में 4 साल और बॉम्बे में 2 साल और दिल्ली में 1 साल। कतर में कितने? 2 साल से। और दिल्ली में 1 साल और बॉम्बे में 2 साल और 4 साल आपको LG कंपनी में चंडीगढ़ में किया। कौन कौन सा एसी करते हो? जी HVAC में कौन कौन सा एसी आता है? HV पैकेज एसी करते हो? पैकेज एसी जी। कितने टन का किया पैकेज? 5 टन 10 टन और इसका भी डक्ट एसी का भी डक्ट एसी का डक्ट एसी कितना टन? वो 12 टन तक, 12 से 16 टन तक डक्ट एसी। और चिलर? जी चिलर कोल्ड रूम। चिलर प्लांट किया है? जी चिलर प्लांट की है। चिलर प्लांट में काम किया भी है। और दोहा में की जी। और रेफ्रिजरेशन का लंबा चिलर उसको भी बोलते हैं, चिलर ही बोलते हैं। कोल्ड स्टोर? कोल्ड स्टोर तो अलग हो गया और चिलर होता है जो लंबी सी जो फ्रिज होती है। डक्टेबल एसी? डक्टेबल एसी जी, डक्टेबल एसी का काम। FCU का चीज होती है? FCU FCU मुझे समझ में नहीं आ रहा है। AHU ये क्या होता है? कूलिंग टावर का क्या काम है? जी कूलिंग टावर कूलिंग टावर क्या होता है? क्या काम किया सर? ये कूलिंग टावर है जो बोलते हैं इस तरह के, तो हम लोग वहाँ पे कौन से एसी पे काम किया? स्प्लिट का भी किए, विंडो का भी किए और प्लांट का चिलर का भी किए। चिलर का क्या काम किया? चिलर में क्या करते थे? चिलर कितने टीआर का चिलर था? जी कितने टन का चिलर लगा हुआ था? चिलर जो है वो 2 टन 1.5 टन 2.5 टन। 2.5 टन? हाँ जी। तो चिलर होता है 200 टन, 1000 टन। जो प्लांट का है हाँ, वो प्लांट एसी है। तुमने स्प्लिट और विंडो का काम किया है? जी सर, स्प्लिट विंडो और उसका भी किया है। फ्रिज? जी फ्रिज का बस? और कोल्ड रूम का। वैक्यूम क्यों करते हैं? जी उसकी एयर निकालने के लिए कंप्यूटर। थर्मोस्टेट का क्या काम होता है? हाँ, थर्मोस्टेट का काम है ऑटो कट करना है।
डिस्चार्ज का बैक प्रेशर कितना होता है? डिस्चार्ज का बैक प्रेशर किसका जो कितना टन एसी? 1.5 टन। 1.5 टन एसी का 500 टन। डिस्चार्ज लाइन का साइज क्या होता है? 1.5 टन में? 1.5 टन का साइज पाइप का साइज जो है पाइप का साइज सर वो डेढ़ टन एसी में डिस्चार्ज का पाइप। अगर कूलिंग कॉइल पे आइस जमा है तो क्या प्रॉब्लम होती है? कूलिंग कॉइल में अगर आइस जमा है तो उसमें पहले देखना पड़ेगा उसको पूरा गैस होता है कि नहीं होता है, और दूसरा गैस कम होने की वजह से भी होता है आइस जमता है। कैपिलरी चॉक होगा तो क्या प्रॉब्लम होगा? कैपिलरी चॉक होगा फिर भी ऐसा है और वो कूलिंग ही नहीं होगा, उसमें क्या होगा बैक प्रेशर पे होगा उल्टा साइड। अगर तो बड़ा एसी हो तो फिर उसमें हाई प्रेशर पे चेक करना पड़ता है। डेढ़ टन का रोटरी कंप्रेसर कितने में मिलेगा? 1.5 टन का रोटरी कंप्रेसर आपको 6 तक लेगा। हार्मेटिक जी हार्मेटिक कंप्रेसर वो भी 6 ही लेता है। क्या काम किया यार मुझे नहीं पता। ठीक है बंद करो। क्योंकि 10 लेकर नीचे बैठता है। ये दुनिया के आदमियों में इस हाई तो कमाल कितना पड़ेगा? ITI करा है? फॉर्म भरा था क्या नंबर? कब से काम कर रहे हो? सऊदी गए हो? उनके पास पता एक बार ना उम्र कम रह गई थी। कौन कौन सा एसी करते हो? एलसीडी तो विंडो स्प्लिट VRV करते हो? क्या होता है VRV? कौन सा एसी होता है? वो होता है मुस्लिम वाला। फुल फॉर्म क्या है VRV की? डक्टेबल करते हो? ये डक्टेबल डॉक्टर है? चिलर करते हो? पैकेज करते हो? ये चीज क्या होता है? सर वो FCU क्या होता है? HVAC चिलर कितना पढ़े हो? 10+2 ITI क्या है? जी सर। कितने दिन का कोर्स है ITI? यस 1 साल का 2 साल का हुआ इसमें। तुमने कितने दिन तक किया है? 2 साल सर। रामा से प्राइवेट से थोड़ा सा। काम कब से कर रहे हो? सर काम तो 4 से कर रहा हूँ। 4 ईयर एक्सपीरियंस 2004 जी। यहाँ बहुत ज़्यादा दिन से मतलब कॉमनवेल्थ जो गेम चालू हुआ था अच्छा दाम में वहीं से हमने अपना काम शुरू किया प्रोजेक्ट लाइन से
2004। बारह साल हो गए। इसके बीच में हम गल्फ गए? गल्फ गए थे कितना दिन? 2 साल सऊदी बिल्ला सऊदी कितना दिन? जी जाने में काम सकता था। कौन कौन सा इसी करते हो आप बताओ? विंडो भी करते हैं, स्पीड भी करते हैं, BRB भी की है। यहाँ पर अभी तो फिलहाल विंडो स्प्लिट भी करते हो? जी सर, अच्छा। BRB यहाँ करते हैं, BRB और विंडो स्प्लिट भी। BRB करते हो? जी सर, उसके बाद डक्टेबल भी करते हैं, डक्टेबल करते हो? कैसेट भी करते हैं। कैसेट ऐसी करते हो? और चिल्लर का पैकेज? पैकेज भी मतलब एक वहीं सऊदी में ही किया था सर, यहाँ पर नहीं अभी किया हूँ। सऊदी में पैकेज और ये थी चिल्लर दोनों AHU क्या चीज होता है? हाँ? AHU ये सर होता है कि HU होता है सर, FCU क्या चीज होती है? सब नहीं मालूम। अगर चिल्लर ब्रेक डाउन कर जाएगा तो क्या चेक करोगे? मतलब ब्रेक डाउन, शट डाउन हो गया। शट डाउन हो जाएगा तो पहले तो कंप्रेसर के पास चेक करेंगे। सबसे पहला जैसे कंप्रेसर चिल्लर ब्रेक डाउन हुआ तो तुम्हारा सबसे पहले क्या काम है? सबसे पहले कंप्रेसर चेक करेंगे, क्या चेक करोगे कंप्रेसर में? पावर चेक करेंगे। अच्छा, उसके बाद से कंप्रेसर के पास वो दे देंगे, क्या मतलब कंप्रेसर हमारा क्या, मतलब कंप्रेसर में जला है क्या है, कंप्रेसर चल रहा है कि नहीं। पावर अगर हमारा सही है तो कंप्रेसर चलेगा। वहाँ से जैसे पानी जो सप्लाई होता है वो मतलब ब्लॉक नहीं हुआ, उसको चेक करेंगे कहीं बीच में ब्लॉक तो नहीं हुआ है, वहाँ से फ्लो कर रहा है कि नहीं पानी को, सप्लाई को। और सर उसमें लोग चेक कर सकते। वहाँ पे तुमने वहाँ तो सर क्या काम किया तुमने? जामालपुरा पे हम स्टेशन पे थे सर, जो मतलब पैकेज लगा था ये ब्लॉक, उसका मतलब कि मेंटेनेंस था, सर्विस। क्या इसमें क्या करते थे? फिल्टर निकालना, उसका मोटर चेंज करना, मोटर जो है ब्लोअर खराब होना, मोटर का साउंड। कंप्रेसर को कभी वैक्यूम किया है? कभी वैक्यूम? जी सर। क्यों करता है वैक्यूम सर मॉइस्चर के लिए करते हैं, मॉइस्चर ना हो पाइप। कितना डिग्री तक होता है? सर तो 1000 से ऊपर, 1000 तक मैक्सिमम। डिस्चार्ज का बैक प्रेशर कितना होता है? डिस्चार्ज का बैक प्रेशर? बैक प्रेशर 1000 होता है। ठीक है।